हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल उत्तर प्रदेश। अगर आप भी यूज़ करते हैं Realme 15X 5G फ़ोन और आपके फ़ोन में कोई भी साउंड प्रॉब्लम है तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करिएगा इस वीडियो में आपको बताने वाले। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट और यूज़फुल होने वाली है गाइस। उसके लिए सबसे पहला काम, आप अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आ जाइए। यहाँ पे आने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा। एक ऑप्शन साउंड एंड वाइब्रेशन नाम से मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे मीडिया का साउंड आप यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पे थोड़ा नीचे आते हैं रियल साउंड टेक्नोलॉजी, जिन लोगों के फ़ोन में ऑप्शन है तो आप इस पर क्लिक करके स्मार्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। इसके बाद बैक आ जाइए। यहाँ पे कुछ आपको करने की ज़रूरत नहीं है अभी। यहाँ पे जब आप लोग पूरा बैक आ जाइएगा, सबसे ऊपर सर्च बार मिलेगा सेटिंग में, आपको सर्च बार पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप लोगों को सर्च करना मोनो, MONO, मोनो लिख के सर्च करेंगे। मोनो ऑडियो नाम से ऑप्शन मिल जाएगा, आप मोनो ऑडियो के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। मोनो ऑडियो पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे मोनो ऑडियो का ऑप्शन है, आप इसको ऑन कर दीजिएगा। इसके बाद ऑडियो बैलेंस को राइट साइड, लेफ्ट साइड या सेंटर में करिए। जहाँ पे आप कोई म्यूजिक चला के पहले चेक कर लीजिए आपको कहाँ पे बेटर साउंड मिल रहा है, लेफ्ट राइट या सेंटर में। वहीं पे आप इसको करके छोड़ दीजिए, आपकी सारी प्रॉब्लम वॉल्यूम वाली सॉल्व हो जाएगी। वीडियो पसंद आए लाइक करें।